सेकंड डायरी, थोड़ा सा खराब लग रहा है, बट वही लॉक बहुत ज़्यादा डिफ़िकल्ट टू ओपन था, हार्ड, वेरी नाइस इनसाइड. दिस इज रिजनेबल ऑन मीशो, कॉस्टली ऑन फ्लिपकार्ट, कॉस्टली ऑन अमेजोन, वेरी रिजनेबल ऑन मीशो. पर यहाँ पे देखो थोड़ा सा खराब है, कुछ चिपका हुआ है. अच्छा निकल जाएगा, निकल गया. इट इज़ लुकिंग नाइस.